हेलो गाइस। तो आज मैं आपको ट्रैक्टर, ट्रक और बड़ी वाली ट्रक का चीट कोड बताने वाला हूँ। तो चीट कोड जानने से पहले चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो यहाँ पर ट्रैक्टर का चीट कोड आप 56 और 43 डालेंगे तो यहाँ पर ट्रैक्टर आ जाएगा। और ट्रक के लिए थोड़ा दूर जाना पड़ेगा, यहाँ स्पेस नहीं है ज़्यादा। तो ट्रक लाने के लिए हम 12 डायल करेंगे तो यहाँ पे हमारी ट्रक आ जाएगी, देख सकते हैं गाइस। और आगे जाकर हम ये बड़ी वाली ट्रक का नंबर 01212 डायल करेंगे तो यहाँ बड़ी वाली ट्रक आ जाएगी। तो वीडियो देखते रहिए इसी तरह और चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से कर देना।